ਹੁਣ ਆਉਂਦੇ ਆ ਵੇਖ ਲੈ ਪੈਰ ਵੇਖ ਲੈ ਆ ਪੈਰ ਵੇਖ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਰੋਟੀ ਆ ਉਹ ਹੈ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੇ ਸਿਰ ਬੰਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਹੁਣ ਆਇਆ ਮੈਂ ਜਿਉਂ ਮੈਂ ਸਵੇਰ ਦਾ ਚੱਲ ਸਾਹਿਬ ਬਹਿ ਜਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੈ ਇੱਧਰ ਓਏ ਛੱਡ ਛੜਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਆਜਾ ਵਾਲੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਫੇਰ ਭੱਜ ਗਏ ਸਾਰੇ ਹੀ शाबाश शाबाश ले मेहरबानी यार मेहरबानी चाचू जी यार सारे कल भैन चो कल भी तमाशा लग चला बोलवा के इथे तू नहीं आना अरे मुंह बाहर जड़े आज नो बॉल ऊपर का इशारा नहीं देगा ऐसे काम नहीं चलेगा।
नो बॉल नो बॉल भी है भाई बाउंड्री लगी है बॉल है पई बांस के नाल अच्छी बॉल का मुकाबला भाई यार मार खत्म होगा सादी भाई डाले नहीं लगा स्टार्ट। हां 66 रन एक पहली कैच बॉल पे बढ़िया कैच फील्ड के नीचे लेके बॉल कर दिया और 2 रन। जीते वाले को ये कैच महंगा भी पड़ सकता है। नो बॉल लालोई करना होगा और बढ़िया बॉल पे बढ़िया शॉट और 2 रन मिल सकते हैं लेकिन लेंगे एक ही और मिलेगा बढ़िया शॉट। जीते वाली ने कैच छोड़ा था और मैच भी छोड़ दिया साथ ही। नो बॉल जान देना है बढ़िया शॉट गेंद के नीचे फील्डर और इस बार फिर बैट कर दिया है। बहुत गंदी फील्डिंग कर रहे हैं और बढ़िया बॉल बड़ी गंदी फील्डिंग हो रही है। एक बढ़िया शॉट देखिए फील्डिंग और बॉल के निकाल का इशारा निकाल का इशारा नो बॉल का चार हो गया चार यार और ये भी मुकम्मल और अंपायर का इशारा 4 रन का 9 बॉल पे 4 रन लाल का भी रोए तो निकाल को क्रॉस किया बढ़िया शॉट लगता है कि 4 रन हो जाएंगे लेकिन निकाल का फैसला देखना पड़ेगा। निकाल का फैसला 4 रन अंपायर का इशारा ताकि नो बॉल अंपायर का इशारा अपनी होगा ऐसा भी गए थे तस्वीर आ चुके हैं उन्होंने करने लाने अगले मैच के बाद एक बढ़िया बॉलिंग अच्छी बॉल की
दूर थी मेरा बहस ना करो टाइम लगाना ये दीगर वाले ने तीसरा कैच छोड़ दिया है एक ही जगह पे अच्छी फील्डिंग बढ़िया शॉट फील्डिंग रन आउट का खतरा से लेकर उन्हें तकसीम किए जाएंगे और अच्छी बॉल लेकिन एक रन लेने में कामयाब अंपायर का इशारा वाइड बॉल और बढ़िया शॉट अंपायर का इशारा 6 रन का पाती बाल आलो भाई बॉलिंग को बार किया बढ़िया शॉट फिलहाल पकड़ना है कि दोवाली वाले तेरे काम लगे यार कैच छड़ी जाते थे बस काफी अच्छी टीम का चौधरी प्रशांत ग्राउंड से बाहर ओवर कितने ओवर 3 ओवर सोनी भाई गेंद के नीचे उस गेंद ऊपर 2 रन में कामयाब और गंदी थ्रो मल्ली साहब ग्राउंड से बाहर निकलो तुम्हें होगा और बढ़िया शॉट देखना पड़ेगा अंपायर का इशारा 4 रन का और बढ़िया शॉट 2 रन लेंगे आराम से थ्रो करनी होगी निकलोगे बंदी रखना है अंपायर का इशारा 6 रन मैच जीत चुके हैं 10 का वाले